अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट जमालो। इससे पहले मैं आपके लिए मेहरान 660 सीसी के इंजन के बारे में एक वीडियो लाया था जो आपने ज़रूर देखी होगी और आपने मेरी हौसला अफजाई भी की। ये वीडियो है खैबर और एफएक्स के बारे में। क्या 660 सीसी इंजन इन दोनों गाड़ियों में लगवाना चाहिए या नहीं, मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा खैबर के बारे में। खैबर गाड़ी के अंदर अगर आप 600 सीसी यानी 660 सीसी इंजन लगवाएंगे ऑटोमेटिक, तो वो ऐसे ही होगा कि आपने 25 रुपये का समोसा ख़रीदा और उसमें आलू आपको बिल्कुल भी ना मिले, और आप जब उसको खाएं तो ना आपको उसमें कोई जायका आए ना मज़ा आए, और आपको ऐसा लगे कि आपने अपना पैसा बर्बाद कर दिया। क्योंकि खैबर का जो इंजन रूम है वो काफ़ी बड़ा होता है, और 660 सीसी इंजन जब आप उसमें लगवाएंगे तो वो काफ़ी छोटा होता है, और आपको उसके अंदर जो एक्सल हैं उसके अंदर भी अल्ट्रेशन बहुत ज़्यादा करवानी पड़ेगी। अगरचा आपकी खैबर के अंदर 660 सीसी का इंजन लग सकता है, लेकिन मेरा मशवरा है आप एफएक्स में लगवा लीजिए, लेकिन 660 सीसी इंजन खैबर में ना लगवाइए। इससे आपका पैसे का ज़या होगा, आपके पैसे की बर्बादी होगी, आप परेशान हो जाएंगे। आया आपने ऐसा क्या कर दिया गुनाह कि आपने अपना पैसा इस गाड़ी पे लगवा दिया। आप अपना सर पकड़ कर पीटेंगे और आप सोचेंगे, या अल्लाह, इससे बेहतर था मैं रक्षा ख़रीद लेता, कुछ सवारियां भी मिल जाती, जब मैं घर जाता तो कुछ पैसे भी कमा जाता, और मेरी ये जो कुछ हुआ है मेरे साथ ऐसा ना होता। तो मेरे भाइयों, आप मेरी वीडियो देख लीजिएगा। मेहरान की भी अगर बोल्ट टू बोल्ट इंजन आप लगवाते हैं तो वो आपको फ़ायदा देता है। वो सिर्फ बोल्ट टू बोल्ट इंजन आपका मेहरान में लग सकता है, एफएक्स में भी लग सकता है, लेकिन थोड़ी बहुत अल्ट्रेशन होगी क्योंकि इसका इंजन रूम छोटा है, लेकिन ये भी आपको फ़ायदा देगा क्योंकि एफएक्स गाड़ी बॉडी के लिहाज से वज़न में कम है, खैबर भारी है, इसलिए आपको ये इंजन लगवाना भी भारी पड़ जाएगा। जिस तरह मेरी वीडियो घूमी है इसी तरह आप भी घूम जाएंगे। लोग लगवा रहे हैं, आपको वीडियो भी मिलेंगी, लेकिन ना आपको फ्यूल एवरेज अच्छा मिलेगा और ना ही हा आप इसी तरह से चकरा जाएंगे जैसे ये आप अपना सर को पकड़ेंगे, आप चीखेंगे चिल्लाएंगे, आपकी कोई फरियाद नहीं सुनेगा। तो मेरे भाइयों, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ जाओ, ये तुम्हारे फ़ायदे के लिए, यानी तुम्हारे नहीं आपके लिए फ़ायदे की चीज़ है। अपना टाइम बचाओ, अपना पैसा बचाओ। खैबर में कभी भी 660 सीसी इंजन मत लगवाओ। अगर शौक़ पूरा करना चाहते हो तो मेहरान या फिर आप एफएक्स में ये इंजन लगवा लो, ये आपको बेहतर रहेगा, आपका पैसा सेफ रहेगा। और अगर बहुत ज़्यादा ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने का शौक़ है तो कल्टस का एजीएस इंजन यानी ऑटोमेटिक इंजन वो आप खैबर में लगवा सकते हो। वो बोल्ट टू बोल्ट आ जाएगा, लेकिन फ्यूल एवरेज आपको 14-15 मिलेगा, जो कि खैबर आपको वैसे भी दे सकती है अगर आप उसमें मेहरान का कार्बोरेटर लगवा लें। और और मेरे भाइयों, इस पर अमल कीजिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। फिर किसी वीडियो में मुलाकात होगी। लाइक और शेयर कीजिए। शुक्रिया।